फुल एंजॉय, जसप्रीत फुल खुश है। ब्रिज क्रॉस करने के बाद वी गो अलोंग दैट रोड। जसप्रीत ऑलमोस्ट ऐसा लग रहा है कि बर्फ है। भाई व्यू तो ऐसे मैंने आपको दिखाई दी है, बट आई फॉरगॉट। मैं आपको दिखाता हूँ। ये दिस वाज द सेक्लूडेड प्लेस आई वाज टॉकिंग अबाउट फर्स्ट ऑफ ऑल। ठीक है, यू कैन सी द व्यू। आई एम श्योर कैमरा में भी बहुत प्यारा लग रहा होगा, ऑल्दो जो सामने है उसका तो मज़ा ही कुछ और है। जो असलियत में बंदा इंजॉय कर रहा है ना, वो कैमरा कितना ही कैप्चर कर लेगा। जो फीलिंग है, वाइब है जो अभी इस टाइम की। क्लाउड्स बहुत सही सेक्सी हुए पड़े हैं, व्यू चेक कर रहे हो। सो आई वॉज टेलिंग यू दैट इज़ द प्लेस। वहाँ पे है कहीं हमारी कार पार्कड है, वहाँ पे एक ही ढाबा है। तो वहाँ से अंदर से हम थोड़ा वॉक करके नीचे डाउन हिल टाइप्स, फिर यहाँ से हम ब्रिज क्रॉस करने के बाद तो वहाँ से नीचे आ जाते हैं। नीचे आके है ना, दो आज लक्कड़ लेके आइए पहला। so, लक्कड़ वहाँ पड़ी है, लक्कड़ मैंने फेंकी। हाँ मैंने याद है। तो लक्कड़ लेके नाउ एटलीस्ट यू gotta have 3 to 4 people, person with you, friends with you. You guys should be at least 3 to 4 people. तो सेफ है, बिकॉज सेफ एंड फन भी तभी है यार जितने ज़्यादा बंदे हों। बट अगेन वही बात है, अपना अपना सबका होता है। कोई बंदा अकेला इंजॉय करता है, बट आई गेस कैंपिंग मोस्टली इज़ अबाउट पीपल, योर फ्रेंड्स, योर फैमिली। सो 2-3-4 बंदे आए, 5-6 बंदे आए, ग्रुप आए, यू कैन रियली इन्जॉय यहाँ पे। बहुत ही मस्त वाला, nobody bothers you, but then on the other hand you know you're near to the market। कोई इतना भी secluded नहीं है कि भाई बचाओ वाला सीन हो जाए। तो वही है, सांस चढ़ गया। खाना बनाएंगे, पुलाव बनाएंगे यार, और कुछ तो सोच नहीं पाए अभी। पुलाव बनाएंगे, वी हैव ऑल द स्टफ, सब कुछ कुकर में फैंक सूंघ। एंड वी आर हैविंग बॉइल्ड एग्स आल्सो। हाँ चल, जसप्रीत ऑलमोस्ट ऐसा लग रहा है कि बर्फ है। तो जसप्रीत ऊपर जा रहा है, वहाँ पे हमने लकड़ी फेंक दी थी। देखो इतना भी सेक्लूडेड नहीं है, यू कैन सी पीपल कमिंग, लोग आ रहे हैं। यहाँ पे भी 2-3 लोग अपना कर रहे हैं एंजॉय। ये हमने लकड़ी ऊपर से फेंक दी थी, भारी थी, तो मैंने सोचा ऊपर से नीचे फेंक देते हैं। थोड़ा स्विंग लेके सुटते हैं। हाँ ध्यान नाल पर। चल कोई गल नहीं, आ जा, ध्यान नाल आ जा, ध्यान नाल। ते पैर जमीन ते रहन ना रहन, मोछां खड़ियां होनी चाहिए। जरूरी है। चलो सब बनाया मैंने सेटअप, ये चेक करो। घंटे लगा दे इस पे, लाइटें लूटें लगाएंगे भी, कुर्सियाँ हो गई। जसप्रीत हो गया अपना फुल खुश है, कॉफ़ी शुरू कर रहे हैं। आना मुश्किल है यहाँ पे इतना सारा सामान लेके, टू बी वेरी ऑनेस्ट, बट इतनी मेहनत का फिर फल तो अच्छा होना ही है बॉस। सो एनीवेज, तो अपने पास सामान अब मैं आपको जल्दी से दिखाता हूँ। टिश्यूज़ लेके आया हूँ मैं, दूध वगैरह ख़रीद लिया, 1-2 सब्ज़ी, 2-2 प्याज, 2-2 टमाटर, आलू, कैप्सिकम, व्हाटएवर इज नीडेड, 250 ग्राम चावल, चॉकलेट चिप्स, थोड़ा बहुत गार्लिक पाउडर, जिंजर गार्लिक पेस्ट, कॉफ़ी, पानी का ये बहुत ही प्यारी चीज़ है, 5 लीटर की। ओके गाइस, चेक दिस आउट नाउ। जहाँ पे हमने लक्कड़ लगा लिया, बोन फायर शुरू हो गया जी। अंधेरा होना शुरू हो गया, आग लगा दी हमने बढ़िया वाली। ये छोटा सा एंड तो मिला नहीं कुछ, तो ये लगा दिया हम। And I'm sure it looks good.
finally now we are checking out. Just with okay, full enjoy. So we're checking out. As I told you, I'll tell you about the place. This is the Chanakya restaurant. You can see the board, Chanakya restaurant. You can always come in here. और यहाँ पे you can ask, you can get good discounts, possibly if अगर वो देते हैं. But all the prices already बहुत ही decent है. So this is the place I wanted to show you. Yeah. वैसे कैमरे में थोड़ा दूर से एंगल से दिखाऊंगा. दूर तो दिखाना थोड़ा है. वही है ऋषिकेश. यहाँ से आते हैं, यहाँ से जा रहे हैं. दिस इज शिवपुरी और दिस इज द प्लेस where we stayed, which is very next to the Thrill Factory. Thrill Factory बहुत टूरिस्ट स्पॉट है जहाँ पे एडवेंचर डेस्टिनेशन है. ये अपना बंजी सब कुछ एक्टिविटीज़ कर सकते हैं. उसके बिल्कुल ही साथ में ये बहुत ही लाइवली सा है. रात को आपको देख ही गया होगा लाइट्स वगैरह. साथ में पेट्रोल पंप है. तो है ना भाई, अपनी कार की सर्विस भी करवा सकते हैं. लाइक एवरीथिंग इज़ वेरी फीजिबल कहने कन्वीनियंट है ना. कन्वीनियंट है बहुत. Now we are heading back to Chandigarh. चंडीगढ़ जाएंगे, एक रात होटल पे रुकेंगे वहाँ पे possibly. या देहरादून तो एक साथ हैं. या देहरादून में भी. Let's see क्या बनता है प्लान. Accordingly we'll do and let's go in the car and let's go for a ride. We are heading back to Chandigarh now because we really can't think of another place कि कहाँ जाएं उत्तराखंड में. अभी औली वगैरह का बिल्कुल बहुत ज़्यादा मन था. वो तो फर्स्ट डे ही प्लान बन गया था, बट फिर वहाँ पे बर्फ़ ही नहीं पड़ रही. तो विदाउट बर्फ़ वहाँ पे कुछ भी नहीं है. सच कोई साइट सीइंग नहीं है, कुछ नहीं है. तो इतना 8 घंटे अलग से ट्रैवल करके कुछ दिखे ना तो फ़ायदा कुछ नहीं है. तो अभी देखते हैं, चंडीगढ़ ही जा रहे हैं.